Sundar, please pick up the phone. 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 हाय गाइस, तो कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लिए ताकि हम जो भी वीडियो बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आता है। और आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं अगर आप लोगों को अपने नाम की रिंगटोन बनवानी है तो, और हम आपको तुरंत ही रिप्लाई दे देंगे। और नहीं है तो आप हमें कॉमेंट करके बता सकते हो, तो आप अपना नाम टाइप कर देना तो हम आपके लिए रिंगटोन बना के दे देंगे। और चैनल को बेल आइकन को ऑल प्रेस कर देना ताकि हम जो भी आपके जो नेम की वीडियो बनाएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले चला जाएगा। और आप लोग बता सकते हो आप लोगों को हमारे रिंगटोन में कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा और कौन सा पार्ट आपको अच्छा नहीं लगा, वो हमें आप कमेंट करके बता सकते हो। ठीक है, तो हम अगर आपको अच्छा नहीं लगेगा तो हम आपके लिए और भी अच्छी रिंगटोन लेके आएंगे, और भी अच्छी थंबनेल लेके आएंगे जिसके आप भी इंप्रेस हो जाएंगे। ठीक है, और आप लोगों को भी अच्छा, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लेना। ठीक है, और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों को भी बता देना अगर आपके दोस्तों को भी शायद अपने नाम की रिंगटोन में बनी हो। ठीक है, तब तक और हाँ कमेंट कर देना। ठीक है, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, इससे हम भी मोटिवेशन